फिर पिक्चर जब रिलीज़ हुई तो एक अफवाह फैल गई कि इंडस्ट्री में कि ये सिक्किम का लड़का है, इसको तो हिंदी बोलना नहीं आता है। माई ड्रीम वॉज टू बी आर्मी ऑफिसर। तो मुझे पता ही नहीं था फिल्म क्या होती है, पहली बार मैं फिल्म देख रहा था। आई हैव कम फ्रॉम दैट प्लेस, आई न्यू नथिंग अबाउट फिल्म्स एंड आई हैड टू वॉक फॉर 3 डेज टू कैच द बस टू गो टू माई बोर्डिंग स्कूल। तो मैंने कहा सर ये मैं घूमूंगा और ये प्लेट फेंकूंगा और कैमरा के ऊपर प्लेट फेंकूंगा तो कैमरा तोड़ देगा, तो टूट सकता है सर। फिल्म इंस्टीट्यूट इज़ अ वंडरफुल प्लेस बिकॉज द मेन मोटिवेशन ऑफ हैविंग दिस इंस्टीट्यूशन इज टू टीच पीपल to make the right kind of film, the cinema, you know, real cinema, very different from the films that we make in the Bombay film industry, which is very commercialized, you know, the real hardcore cinema, you know. I think we should not lose that. मगर एक बात है उसमें कि sincerity, चाहे कुछ भी करूँ मैं इस बात पर विश्वास करता हूँ कि अगर आप जैसे स्वीपर भी हों तो स्वीपिंग का काम इतना अच्छा होना चाहिए कि मैं दुनिया का सबसे अच्छा स्वीपर हूँ। मर्डर भी करता है तो बहुत खूबसूरती के साथ करता है, झूठ भी बोलता है तो बहुत अच्छी तरह बोलता है, और लोगों के सामने बहुत ही अच्छा और ईमानदार इंसान लगता है। तो मैंने कोशिश की है इस चीज़ को सामने लाने की। फिल्म इंस्टीट्यूट इज़ अ वंडरफुल प्लेस, वंडरफुल वंडरफुल प्लेस टू लर्न रियली। आई मीन यू कैन टेक माई एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आई बिलोंग टू अ place called Yoksum in Sikkim, and I had to walk for 3 days to catch the bus to go to my boarding school. I've come from that place, I knew nothing about films, I knew nothing about acting, and I wanted to join army. Generally, you know, usually people join armies from these places, you know. My dream was to be a army officer, but suddenly because of the war in 60s with the Chinese, there were soldiers from our villages, nearby villages, you know, the dead bodies started coming, and my mother panicked because of that, and she didn't want me to join army. So my second option was to join Film Institute. I applied for it, and I got selected from Bengal. I was the only candidate, and they used to select about 10 students every year. I was one of them, and whatever I am today, whatever I have learned is from the Film Institute. All about acting, all about how to dress up, how to speak, how to face the camera, everything I've learned from the Film Institute. And there used to be a wonderful mango tree called Wisdom Tree. We would like to make one here, and I would like all our ex-students to come and meet there, sing songs, do some improvisations under the tree, and have a nice time, really. Right now the students have a grievance that the course is becoming too commercialized. They are making it too television oriented, too more or less very I suppose there's there's always pressures from all sides, like institution, I mean how much the government can support it for how long. I think they must be looking from that point of view that the institution should be self-sufficient, they should make their own program, sell it and then run it with their own money. I think this must be the government policy. Generally you'll see these kind of policies, you know, they'll give you help and other facilities for almost about, if you see the industries, they'll give you facilities for 10 years. Institution, for example, about 20 years or 30 years. And this has been almost about 40 years now, so they must be expecting that. But I feel this is a wrong policy, because the main motivation of having this institution is to teach people to make the right kind of film, the cinema, you know, real cinema, very different from the films that we make in the Bombay film industry, which is very commercialized, you know. I mean, if the institution institute also follows the same path, I mean, there's no use of having an institution, isn't it? I think we should follow the old course, whatever we were doing before. It was wonderful. Okay, maybe we can make a balance between the commercial film and the art film. Something like the kind of films which Bimal Roy used to make, or Gurudad used to make, or some of the films like Jaagte Raho made by RK Films, or even say if you see the recent films like Satya, for example, which is a compromise between an art film and a commercial film. I think
I think if one wants to do that kind of films, but there should be a liberty for the other students who wants to make offbeat, the real hardcore cinema, you know. I think we should not lose that, frankly speaking. Well, attending meetings like this, listening to them, if there's any help, I think even attending a meeting like this and attending these seminars and festivals, whatever they are planning to do, I think our presence will help it in a immense way. Apart from that, if some kind of contribution we have to do in form of participating or in form of money or anything, I think this is our institute. We should all get together and try to help it out. The only thing I would like to say, one thing, is that it should not be politicized like most of the places, like even in colleges nowadays, you know, if you go to many states, you know, it happens. It should not be politicized. This is a place to learn art, and it should remain like that. I do that. पहाड़ों की याद तो definitely आती है. हालांकि हमें बहुत मौका मिल जाता है पहाड़ों में जाने के लिए. कहीं न कहीं foreign में shooting होती रहती, जैसे Switzerland में shooting होती है, या कहीं यहीं पे हिंदुस्तान में भी, जैसे कुल्लू मनाली, कश्मीर अब तो नहीं, खैर पहले बहुत जाया करते थे हम लोग. वो मौका मिलता है. फिर भी पहाड़ों का एक अलग ही रंग है, एक सुकून है. जैसे एक तो वातावरण ऐसा है कि ठंड से मुझे ज़्यादा लगाव है, ये गर्मियों से ज़्यादा. बॉम्बे में इनफैक्ट आई फील वेरी अनकम्फर्टेबल अभी भी. जैसे मैंने आपको बोला वो दाढ़ी के बारे में, उसमें अगर समर में दाढ़ी लगाना पड़े या शूटिंग करना पड़े तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है, उससे इरिटेशन होती है. फिर तो मैं समर में 2 महीने शूटिंग नहीं करता हूँ, और अक्टूबर में भी बॉम्बे में शूटिंग नहीं करता हूँ. आप लोगों ने करवा लिया, दैट्स अ डिफरेंट थिंग. अदरवाइज आई डोंट शूट हियर, सो आई एम गोइंग टू ऋषिकेश टू शूट फॉर सम अदर फिल्म नाउ. तो ये गर्मी बर्दाश्त नहीं होती मुझसे. मेरे ख्याल से बचपन से जो पैदाइश ही वहाँ पहाड़ों की है. और दूसरी बात, एक पहाड़ों में जो सन्नाटा जो होता है ना, साइलेंस, उससे बहुत लगाव है मुझे. मुंबई का जो साउंड पोल्यूशन है, जब भी अब मैं देखता हूँ, जैसे आसपास में कोई घर बन रहा है या बिल्डिंग बन रहा है, जैसे अभी मेरे घर के आसपास एक बिल्डिंग बन रही है और लोग ऐसे चिल्लाते हैं, मशीन चल रहा है वहाँ, उसके ऊपर लोग ऐसे चिल्ला चिल्ला के आवाज़ करते हैं. फिर वो गाड़ियों का आना जाना, यू नो, और ऊपर से ये दिवाली आने वाली है, अभी तो पटाखे चलने शुरू हो जाएंगे. तो ऐसे वक्त पे मैं हमेशा भाग के सुकून ढूंढते हुए पहाड़ों में चला जाता हूँ. हाँ जी, फिल्म इंडस्ट्री एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जगह है. मुझे लगता है ये बॉम्बे का जो फिल्म इंडस्ट्री है वो सबसे कॉस्मोपॉलिटन जगह है. यहाँ जात पात नहीं है, यहाँ धर्म भी नहीं है. अगर धर्म है हम लोगों का, तो सिर्फ सक्सेस और फेलियर पे. जैसे मेरा ही एग्जांपल लीजिए, कोई भी, मैं एक सिक्किम से आया हुआ आदमी हूँ, मेरी शक्ल किसी से नहीं मिलती है. मैं ना हिंदुस्तानी लगता हूँ जैसे, मगर फिर भी अगर आपके पास टैलेंट है तो ये इंडस्ट्री ऐसी जगह है जहाँ किसी को भी मौका देता है. और मैं पिछले 20-25 सालों से काम कर रहा हूँ, कभी किसी ने ये नहीं पूछा कि यार इसकी आँखें छोटी है, ये पहाड़ी लगता है, या इसका रंग जो है ना वो अलग लगता है, या इसकी ज़ुबान जो है कुछ अलग लगती है. ऐसा कभी किसी ने पूछा नहीं. काम देखते हैं, बस काम अच्छा है तो उनको मौका मिलता है. आई एम वेरी हैप्पी टू बी इन दिस फ्रटर्निटी, विच इज़ अ वंडरफुल प्लेस टू बी. और आज तक जितना भी नाम, शोहरत और जितने भी धन भी मैंने जो कमाए, नाम भी कमाए हैं, सब इसी इंडस्ट्री की वजह से हैं. आई एम ग्रेटफुल टू द फैंस, पीपल, जिन्होंने ये सेग्रीगेशन या कोई नहीं किया, बायस नहीं हुए मेरी शक्ल या मेरे धर्म या मेरे रंग की वजह से. उन्होंने मुझे अपनाया, अपने ही
दूसरे जितने भी सुपरस्टार्स हैं उनकी तरह मुझे भी अपनाया, सराहा. आई एम वेरी थैंकफुल टू द ऑडियंस एंड ऑल्सो टू द फिल्म इंडस्ट्री, डायरेक्टर्स एंड प्रोड्यूसर्स एंड माई को आर्टिस्ट हु हैज़ बीन सो कोऑपरेटिव. चोपड़ा साहब से मेरी मुलाकात बहुत पहले हुई थी, 1969-70 की बात है. चोपड़ा साहब उन दिनों बहुत सारी फिल्में बना चुके थे, बहुत पॉपुलर डायरेक्टर थे. तो मैं फिल्म इंस्टीट्यूट में स्टूडेंट था और फाइनल एग्जामिनेशन में चोपड़ा साहब एग्जामिनर के तौर पे आए वहाँ पे. एंड देन उस दौरान उन्होंने मुझे देखा, फिर एग्ज़ाम हो जाने के बाद उन्होंने मुझे बुला के बहुत ही एनकरेज किया मुझे. उन्होंने कहा कि तुम बहुत ही डिफरेंट टाइप के एक्टर हो और बहुत नेचुरल हो, कीप इट अप. और कभी भी बॉम्बे में जब तुम आओ अपना कोर्स ख़त्म करने के बाद, तो मैं तुम्हें प्रॉमिस करता हूँ कि मैं तुम्हें कोई ना कोई रोल ज़रूर दूंगा. तो दैट वाज अ बिग थिंग फॉर मी बिकॉज बी आर चोपड़ा वाज बी आर चोपड़ा, यू नो. और इंसिडेंटली मैंने उनको ये भी बताया उस वक्त मेरे ख्याल से कि मैंने अपनी ज़िंदगी में पहली पिक्चर जो देखी थी वो भी चोपड़ा साहब की पिक्चर थी. और वो मैं छोटा बच्चा था उन दिनों में, तो दार्जिलिंग मैं अपने भाई के साथ गया था दार्जिलिंग में. और वहाँ पहली बार मुझे सिनेमा हॉल के अंदर लेके गए, तो मुझे पता ही नहीं था फिल्म क्या होती है. पहली बार मैं फिल्म देख रहा था, छोटा बच्चा 8-9 साल का था. और मैं क्या देखता हूँ कि एक एकदम से पर्दे के ऊपर कुछ लोग आने शुरू हो गए, कुछ गाने हो रहे हैं, नाच गाना हो रहा, लोग बोल रहे हैं. और मैं बार बार पीछे मुड़ के देखूँ तो वो एक लाइट चली आ रही है पीछे अंधेरे में से, एक चौकोर सा वो छेद है उसमें से लाइट आ रही है. मैं सोच रहा हूँ ये आदमी कैसे ट्रैवल कर रहा है इस लाइट के थ्रू से, यू नो. इट वाज अमेजिंग एक्सपीरियंस. तो फिर पीछे से लोग चिल्ला रहे हैं बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ. फिर मेरे भाई ने मुझे बिठाया. तो आई थिंक दैट वॉज द फर्स्ट टाइम मुझे लगा कि फैसिनेशन होता है किसी चीज़ का. मुझे लगा कि यार ये चीज़ है जो मैं सीखना चाहता हूँ, जानना चाहता हूँ, यू नो. आई थिंक दैट वॉज द सीड. तो चोपड़ा साहब से पहली मुलाकात वो थी सिनेमा हॉल के अंदर. उनकी फिल्म नया दौर वो चल रही थी. दिलीप साहब को भी पहली बार मैंने देखा. और मगर लैंग्वेज कुछ आती नहीं थी उन दिनों में, तो कुछ समझ नहीं आया कि क्या हो रहा है. बस एक ही चीज़ याद रह गई, उसमें एक गाना था जिसमें गाने के बीच में इंटरल्यूड म्यूज़िक के अंदर वो घोड़ा जो है ना वो हिनहिनाता है, तो वो याद रह गई थी मुझे. फिर बाद में मैंने जब पिक्चर दोबारा देखी है नया दौर, उसमें वो गाना जब मैं आया, मैंने कहा ओह ये पिक्चर थी जो मैंने पहली बार देखी थी. उसके बाद फिर चोपड़ा साहब से मुलाकात हुई फिल्म इंस्टीट्यूट में. देन आई केम डाउन टू बॉम्बे एंड चोपड़ा साहब वॉज मेकिंग दिस फिल्म कॉल दास्तान विद दिलीप साहब. तो उन्होंने कहा कि इसमें तो भाई कोई रोल है नहीं, ये फैमिली ड्रामा टाइप का फिल्म है, इसमें कोई रोल बनता नहीं है, तो आगे मिलते रहना. इन द मीन टाइम तुम लोगों से मिलो, अपना स्ट्रगल करते रहो. उसके बाद फिर ये धुन पिक्चर उन्होंने प्लान की ये दास्तान के बाद. तो एक असिस्टेंट मुझे बुलाने आया कि चोपड़ा साहब याद कर रहे हैं आपको. तो मैं गया वहाँ. तो आई मीन दिस इज़ अ अमेजिंग थिंग. एक न्यू कमर जो स्ट्रगलर है वो आपके घर पे आया हुआ है, प्रोड्यूसर डायरेक्टर लाइक बी आर चोपड़ा हु इज़ ऑन टॉप, यू नो, ऑलवेज मेकिंग वंडरफुल फिल्म्स एंड डिफरेंट काइंड ऑफ फिल्म्स. तो कमरे में लेके गए, कमरे में देखा तो 5-6 राइटर्स बैठे हुए हैं. आई मीन पीपल लाइक अख्तर उलमान, ये सईद मिर्ज़ा के फादर मिर्ज़ा साहब, मिस्टर पाठक एंड 2-3 अदर राइटर्स ऑल्सो. सबसे मिलाया, उन्होंने कहा कि देखो बेटे अभी ये स्क्रिप्ट तुमको सुनाने जा रहे हैं, इसको ध्यान से सुनना और सुनने के बाद हमें ये बताना कि इसमें गलती क्या है. आई मीन आफ्टर द आई मेट मैनी पीपल, यू नो, डायरेक्टर्स ऑफेंड हो जाते हैं कि रोल क्या है पूछो तो, स्क्रिप्ट क्या है पूछो तो ऑफेंड हो जाते हैं. दिस वॉज बी आर चोपड़ा. और पूरी स्क्रिप्ट अब एक स्क्रीन प्ले राइटर बैठ के वो सुना रहे हैं सीन, दूसरा डायलॉग राइटर मुझे जैसे कि मैं कोई जज बैठा हुआ हूँ और वो डायलॉग सुना रहे हैं ऐसे. फाइनली वो स्क्रिप्ट सुनने के बाद पूछा कि आप इसमें गलती क्या क्या है बताओ. एंड देन गलती तो मुझे नज़र नहीं है. मैंने कहा कैसे कह सकता हूँ मैं, आप लोग बुज़ुर्ग लोग हैं और इतने सारे. मैंने हाँ ये कहा था कि वो जो विलन का कैरेक्टर है, जो हस्बैंड का कैरेक्टर है, उसका इंट्रोडक्शन जो है वो इंटरवल से पहले अगर कहीं हो सकता है तो बहुत अच्छा लगेगा.
तो फिर उन्होंने कहा कि देखिए एक इसमें तुमने सुना अभी जो पुलिस इंस्पेक्टर का जो रोल है, हम ये फिल्म जो है पहाड़ों में बनाना चाहते हैं, तो ऐसा लगना चाहिए कि ये पहाड़ों की कहानी है, लोकेशन तो है ही, कुछ कैरेक्टर्स पहाड़ी जैसे दिखाई दें तो ये कन्विंसिंग हो जाएगा, इसलिए वी वॉन्ट यू टू डू दिस प्ले दिस पार्ट, इंस्पेक्टर का रोल है। तो मैंने तो स्क्रिप्ट सुन ली थी, मैंने कहा ये इंस्पेक्टर का रोल तो मुझे नहीं पसंद आया सर, मुझे तो ये हस्बैंड का रोल करना है। तो बोले वो इंस्पेक्टर का रोल लंबा है, उससे थ्रू आउट द फिल्म बिगिनिंग ऑफ द मूवी से लेके एंड तक है वो इन्वेस्टिगेट कर रहा है, इट्स ए लॉन्ग रोल। एंड दैट हस्बैंड का रोल जो है वो इंटरवल में, इंटरवल के बाद आता है, फिर मर जाता है चार पाँच दिन के बाद। तो मुझे इतना समवेयर फ्रॉम इनसाइड यू नो अंदर से मुझे लगा कि ये रोल जो है ना मैं अच्छी तरह कर सकता हूँ, तो मैंने इंसिस्ट किया, मैंने कहा सर ये रोल दे दीजिए मैं करूँगा। तो बोले ये तो अमिताभ बच्चन को साइन कर लिया हम लोगों ने। तो मैं बहुत ही डिप्रेस सा हुआ, बोले तुम इंस्पेक्टर का रोल कर लो। मैंने कहा सर आपने प्रॉमिस किया था फिल्म इंस्टीट्यूट में जब मैं एग्जामिनेशन के टाइम पे कि आप मुझे ब्रेक देंगे, मैंने कहा ब्रेक देना है तो ये हस्बैंड का रोल जो है वो ब्रेक है, इंस्पेक्टर के रोल से मेरा कुछ नहीं होगा, मैं नहीं करूँगा। चोपड़ा साहब वॉज यू नो ही वॉज अगास्ट, उनको लगा कि ये क्या, ये स्ट्रगलर न्यू कमर चला है, बी आर चोपड़ा इज गिविंग हिम अ बैनर में अपना एक इतना अच्छा रोल दे रहा है ये रिफ्यूज़ कर रहा है। तो खैर बोले सोचो कुछ दिन बाद और दूसरों से सलाह लो, उसके बाद वापस आना, यही रोल है तुम्हें करना है। तो लकीली इन द मीन टाइम व्हाट हैपन वाज अमित जी की मेरे ख्याल से वो पिक्चर आनंद रिलीज़ हो गई थी और उसमें बहुत अप्रिशिएट हो गए थे वो, तो उन्होंने नेगेटिव रोल नहीं करना चाहते थे तो उन्होंने पिक्चर छोड़ दी। तो मैं भाग के गया, मैंने कहा वो तो छोड़ दी उन्होंने, मुझे खबर लगी है। तो बोले हमने शत्रुघ्न सिन्हा को साइन कर लिया। अरे मैंने कहा मारे घर, ये मेरे बड़े भाई लोग सब मेरे दुश्मन बन गए। खैर फाइनली एंड तीन चार दिन के बाद फिर पता चला कि शत्रु की वो आदत है, पुरानी आदत है कि वो वक्त पे नहीं पहुंचता है। तो चोपड़ा साहब कुछ सिटिंग रखी हुई थी, सारे लोग बैठे हुए थे, शत्रु टाइम पे नहीं पहुंचा था, चोपड़ा साहब नाराज़ हो गए, तो शत्रु वॉज आउट। तो मुझे पता लगा क्योंकि वहाँ मेरा एक असिस्टेंट, मेरा फिल्म इंस्टीट्यूट का दोस्त रहता था वहाँ पे, असिस्टेंट था वहाँ पे, तो वो मुझे इन्फॉर्म करता रहता था कि ऐसा ऐसा हो रहा है अभी। फिर भाग के गया, मैंने कहा सर वो तो रोल दे दीजिए। तो उन्होंने कहा कि भाई तुम बहुत छोटे लगते हो, बच्चे लगते हो, और ये हस्बैंड का रोल जो है ये मैच्योर रोल है और अपंग है, उसके पाँव नहीं हैं, उसके पीछे बैकग्राउंड आप अगर देखेंगे तो कई सालों तक शादीशुदा आदमी है, तुम तो अभी बिल्कुल ही टीनेजर लगते हो बच्चे। आई वॉज जस्ट अबाउट आई थिंक 20-21 ईयर्स ओल्ड, बच्चा भी था उन दिनों। तो मैंने कहा सर मैं ये रोल तो बहुत अच्छी तरह कर सकता हूँ, आई एम कन्विंस अबाउट दिस, आई कैन डू इट वेरी वेल, आप मुझे एक स्क्रीन टेस्ट दे दीजिए। सो यू गॉट फेड अप एंड देन फाइनली मेकअप मैन बुला के फिर दाढ़ी लगा के उसमें, इफ़ यू सी यू नो देयर मार्क्स एंड दाढ़ी लगी हुई है, दाढ़ी चिपकाया उसमें, उसके बाद एक स्क्रीन टेस्ट लिया। स्क्रीन टेस्ट लेने के बाद उनको फिर कन्विंस हो गए वो कि हाँ ये लग सकता है और कर सकता है, कुछ सफ़ेदी लगा ली, सफ़ेद बाल कुछ चिपकाए इधर उधर कर करा के, एंड दैट इज़ हाउ आई गॉट इन टू दिस धुंध। और धुंध रिलीज़ हुई उसके बाद तो वो पिक्चर अच्छी चली और मेरी बहुत तारीफ हुई, उसके बाद ही वॉज रिस्पॉन्सिबल फॉर मेकिंग मी इन टू स्टार। और चोपड़ा साहब, हाँ दूसरी बात, फिर पिक्चर जब रिलीज़ हुई तो एक अफवाह फैल गई कि इंडस्ट्री में कि ये तो ये सिक्किम का लड़का है, इसको तो हिंदी बोलना नहीं आता है और इसका जो डायलॉग है ये डायलॉग जो है किसी और ने डबिंग किया हुआ है, ऐसी कुछ अफवाहें फैल गई। और दूसरी बात ये थी कि वो जो प्लेट फेंकने का जो शॉट था उस फिल्म में, दैट आई सजेस्टेड, आई रेड द स्क्रिप्ट एंड आई सेड दिस गाय मस्ट बी इंट्रोड्यूस्ड एंड बिफोर हैंड। तो मैं बार बार उनके पास शूटिंग के दौरान जाता था, उनको बोलता था कि चोपड़ा साहब वो उसको इंट्रोड्यूस कर दीजिए, वो शॉट ले लीजिए, एक ही शॉट चाहिए मुझे, मैं प्लेट फेंकता हूँ प्लेट टूट जाता है। तो मेरे ख्याल से तंग आ गए थे मेरे मुझसे कि ये नया लड़का बार बार तंग कर रहा है, एंड ही वॉज क्वाइट, आई थिंक द यूनिट वॉज क्वाइट फेड अप ऑल्सो। तो एक जोक बन गया था, जैसे डिनर पे बैठे हैं तो बोले कि ये हाँ भाई डैनी अभी क्या सोचा है और आगे क्या क्या इम्प्रूव हो सकता है स्क्रीन प्ले में, ऐसे जोक बन गए थे, सब लोग मुझे चिढ़ाते थे। तो मैंने कहा मुझे कन्विंसिंग लगा कि ये अगर कैरेक्टर इंट्रोड्यूस हो जाता तो बहुत ही अच्छा एक शॉट होगा। देन फाइनली वन डे चोपड़ा साहब वॉज पैकिंग अप टू गो टू सी अ लोकेशन,
अराउंड 4 o'clock इट वॉज आई रिमेम्बर. फिर मैं भाग के पहुंच गया, मैंने कहा सर वो शॉट तो ले लीजिए. तो ही गॉट फेड अप एंड ही सेड, धर्म जी उनका छोटा भाई जो कैमरा मैन है धर्म चोपड़ा जी, उनको बोला धर्म यार ये कब से ये दिमाग खरा ये कुछ शॉट की बात कर रहा है, पूछ लेना इससे तुम लोग ले जाना. देन ही टर्न बैक एंड टोल्ड मी देखो ये शॉट रहेगा या नहीं रहेगा इसका कोई गारंटी नहीं है, तुम शॉट ले लो जो कुछ करना चाहते हो और दिमाग मत खाओ. और चले गए वो लोग. फिर धर्म चोपड़ा जी अपना पान खा रहे थे, उन्होंने कहा हम ऐसे करके फिर क्या शॉट रानी ऐसे बोले. तो मैंने कहा सर ये मैं घूमूंगा और ये प्लेट फेंकूंगा और कैमरा के ऊपर प्लेट फेंकूंगा तो कैमरा तोड़ देगा तू, टूट सकता है. तो उन्होंने वो कैमरे के सामने ऐसे रॉड्स लगाए, फिर रॉड्स के ऊपर और नीचे फिर रॉड्स लगाए, ऐसे करके उसको सेफ किया. प्लास्टिक प्लेट जो मैंने मंगवा के रखा था अपने पास पहले से, फिर टर्न किया और मारा उसको. एंड दैट शॉट बिकेम सो पॉपुलर, इनफैक्ट रिलीज़ के बाद प्रेस वालों ने इतनी तारीफ़ की उस शॉट की और चोपड़ा साहब की तारीफ हो गई बहुत. तो बट नाउ द मैन यू नो चोपड़ा साहब व्हाई आई रेस्पेक्ट हिम सो मच, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और प्रेस वालों को ये बताया कि ये जो आवाज़ है इसकी जो वॉइस है ये इसकी अपनी आवाज़ है, और सेकेंडली वो जो जिस शॉट की आप लोग तारीफ कर रहे हैं इस लड़के ने लिया. सो दैट इज़ बी आर चोपड़ा, आई हैव ग्रेट रिगार्ड्स फॉर हिम. अपार्ट फ्रॉम दैट आई फील लाइक इवन टुडे यू सी ऑल हिज फिल्म्स, पुरानी पिक्चरें जितनी भी है उनकी पिक्चर है, साधना से लेके धर्मपुत्र, साधना, धूल का फूल, कानून, इत्तेफाक, कितनी सारी पिक्चरें बनाई हैं वक्त से पहले की पिक्चरें हैं. नया दौर फॉर एग्जांपल, एवरी मूवी हैज़ गॉट अ सब्जेक्ट विच हैज़ गॉट अ मैसेज एंड वंडरफुल फिल्म्स, नॉट ग्रॉसली कमर्शियल. इट्स अ मैरिज बिटवीन आर्ट एंड कमर्शियल, यू नो दैट काइंड ऑफ मूवीज. एंड मैं हमेशा बोलता रहता था कि चोपड़ा साहब को दादा साहब फाल्के का अवार्ड मिलना चाहिए और मिल ही नहीं रहा उनको, इतने साल लग गए. मैं हमेशा बोलता था, इंटरव्यू में बोला मैंने, चोपड़ा साहब को भी बोला मैंने, रवि को भी बोला कि यार पीपल आर अननोन पीपल आर गेटिंग, आई थिंक चोपड़ा साहब शुड गेट इट. एंड फाइनली आई थिंक फ्यू ईयर्स बैक ही गॉट इट एंड आई वॉज वेरी वेरी हैप्पी एंड एलेटेड टू नो दैट. Send him flowers and he is very happy about it. So he's a great filmmaker. I would say he's like Shantaram, like Bimal Roy, like Guru Dutt. I think he's one of the pillars of our industry. Jinhone senseless picture nahi banayi hai, commercial picture nahi banayi jo successful thi, lekin bahut hi acche subjects ko leke banaye hain. Film script jiske piche koi meaning hai, जो आपको देखने के बाद सोचने पे मजबूर कर देते हैं. आज भी आप उनकी पिक्चरें देखेंगे, दोज आर फार फार सुपीरियर देन मोस्ट ऑफ द फिल्म्स वी आर वर्किंग इन, फ्रैंकली स्पीकिंग. अब उनको अच्छी तरह अंदर से जानना तो बहुत दूर की बात है. हाँ, मैंने उनके साथ, राजकुमार जी के साथ बहुत फिल्मों में काम किया और काफ़ी सक्सेसफुल फिल्मों में भी काम किया हम लोगों ने साथ में. तो उसी फिल्म के दौरान मिलना जुलना होता था. एक दो बार उनके घर भी गया हूँ, जुहू पे, उनका विस्परिंग विंडोज ऐसा कुछ नाम है उनके, तो वहाँ भी साथ में बैठ के जाम भी पिए हैं हमने. ही वॉज, मेरी रीडिंग यह है कि राजकुमार जी एक बहुत ही इंटेलिजेंट इंसान थे, बहुत ही क्लासी टाइप के आदमी थे, जिनको बहुत चीज़ों की समझ थी. किसी भी टॉपिक के ऊपर उनके साथ डिस्कशन किया जा सकता था कहीं भी. एंड देन समवेयर ही वॉज अ मिसफिट इन दिस इंडस्ट्री. उनको लगता था कि ये गलत जगह पर मैं कैसे आ गया हूँ थोड़ा सा, क्योंकि यहाँ का माहौल ही ऐसा है, जैसे काम करने का जो माहौल है उसमें मोस्टली अनएडुकेटेड लोग हैं, जैसे हमारे स्पॉट बॉयज हैं, ड्रेस पीपल हैं, ये जहाँ मोस्टली अनट्रेन लोग भी हैं. और राज जी मेरे ख्याल से बींग ही वॉज इन अ पुलिस डिपार्टमेंट, ही वॉज वर्किंग, ही वॉज अ डिसिप्लिन पुलिस ऑफिसर, तो उनको वो हमेशा वो डिसिप्लिन ढूंढते थे इसमें.
जो ट्रेट मेरे में भी है, मैं पहले आर्मी में ज्वाइन करना चाहता था. आई वॉज इन द एन सी सी एज अ बेस्ट कैडेट इन 1968 आई थिंक 68-69. तो वो बिल्कुल ही कंट्रास्ट मुझे भी महसूस होता है इस बात का कि ये यहाँ कोई टाइमिंग नहीं है. कभी भी शॉट लिए जा रहे हैं, कभी कुछ कोई डायरेक्टर जो एकदम वो सीन में घुसा हुआ हो, जो पागल सा होता है, उसको टाइम का कोई वो मतलब ही नहीं होता. वो अपने काम में लगा रहता है, उसको तो वो लंच ब्रेक बोलना भूल जाता है. वो कभी पता लगा कि 4 बजे सुबह डिनर हो रहे हैं और पता लगा 3 बजे या 5 बजे दिन को कुछ लंच खा रहे हैं और रात दिन शूटिंग हो रही है ऐसा. तो वो सारी चीज़ें मेरे ख्याल से राज जी को अच्छा नहीं लगता था. तो यूज़ टू बी डिसिप्लिन, लाइक उनका अपना ही एक बना हुआ था कि सुबह आएंगे आराम से 10 बजे, उसके बाद शूटिंग करेंगे, फिर लंच ब्रेक उनका 3-4 घंटे का होता था. हीज़ टू गो आफ्टर लंच, हीज़ टू गो ऑफ टू स्लीप फॉर सम टाइम और 4 बजे शाम को फिर उतरते थे मेकअप वेकअप करके, फिर उनके साथ शूटिंग होती थी. तो सारे प्रोड्यूसर्स और डायरेक्टर्स को भी मालूम थे, को आर्टिस्ट को भी मालूम थे. हमें पता था कि भाई राज जी 4 बजे के बाद ही शूटिंग पे आएंगे आफ्टर लंच में. तो डायरेक्टर क्या करता था, वो 2 बजे और 4 बजे के बीच में दूसरा कोई सीन ले लेता था, उसमें एडजस्ट हो जाता था. और नाइट सीक्वेंस होती थी, जैसे कई बार होल नाइट करते हैं लोग, रात भर शूटिंग करते रहते हैं, बारिश में भीग रहे हैं या फाइट चल रही है रात भर. तो राज जी के साथ काम करने में कन्वीनियंट ये था कि वो रात को 7 बजे की शिफ्ट में आते थे, बस 12-1 बजे पैकअप करके चले जाते थे. तो आई यूज़ टू लव दैट बिकॉज आई वॉन्टेड टू डू दैट ऑल्सो. राज जी के साथ ज़्यादा पिक्चर करने का मकसद ही ये था कि बड़े डिसिप्लिन के साथ वक्त पे काम होता है, वक्त पे इंसान की तरह चले जाते हैं. ऐसा नहीं कि वो चमगादड़ की तरह रात भर जागे हुए हैं. तो उसमें मज़ा आता था. आई थिंक राज जी वॉज वन ऑफ द बिगेस्ट स्टार्स. उनका एक अपना ही एक अलग अंदाज था और वो अंदाज उनका एक इमेज बन गई थी जिसको लोग एडोर करते थे, जिसको ऑडियंस जो भी उनको देखते थे बार बार उसी अंदाज में देखना पसंद करते थे. जिस तरह उनके डायलॉग बोलने का अंदाज है, लुक है, जिस तरह चाल है उनकी, और फाइट भी करते हैं, फाइट करने का भी अंदाज रखता है. ही वॉज अ वेरी डिफरेंट काइंड ऑफ एक्टर हु वॉज मोर ऑफ अ स्टार, larger than life star, who could carry off doing anything, illogical things he could do it and say it and convince the audience, you know, he was that kind of actor. So I enjoyed working with him and hame pata hota tha ki kahan pe kis dialogue pe Raj ji ka ye andaaz aayega, aur hame pata tha ki audience, hum theater pe jaake audience ke sath dekhenge to yahan par taali padegi. Aur jaani aa gaye, unke joote bhi dikha dete, log taali maarte the un dino mein. ग्रेट गाय, वंडरफुल गाय, और बहुत ही तमीज़ उनका. मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया, बहुत तमीज़ वाले आदमी थे. जैसे एक बार मैं, उन्होंने मुझे बुलाया, एक दिन हम लोग बुलंदी की शूटिंग कर रहे थे, तो उन्होंने मुझे इनवाइट किया कि भाई कल शाम को पैकअप के बाद बैठते हैं वहाँ. तो उनके साथ मैं चला गया एंड वी हैड ड्रिंक्स टुगेदर. और काफ़ी देर हो गई और काफ़ी खाना वाना खाया, उसके बाद ड्रिंक ली और काफ़ी टिप्सी भी हो गए थे हम दोनों. राज जी भी काफ़ी टिप्सी थे. बट इन दैट स्टेट ही वुड कम आउट ऑफ द हाउस, गाड़ी तक आके गाड़ी का दरवाज़ा खोल के मुझे बिठाया उन्होंने, एंड देन ही थैंक मी फॉर कमिंग ओवर एंड स्पेंडिंग ब्यूटिफुल टाइम टुगेदर. आई मीन ही वॉज दैट काइंड ऑफ पर्सन. आई अडोर्ड हिम, ही वॉज अ वंडरफुल पर्सन. आई थिंक सेटिस्फैक्शन जहाँ इंसान को पूरी तरह अगर मिल गई तो फिर स्टैगनेंट आ जाता है उसके बाद. मेरे ख्याल से सेटिस्फैक्शन तो बिल्कुल नहीं मिलता मुझे कभी किसी फिल्म में. जैसे कोई किरदार कर रहा हूँ तो उसमें कोई सीन अच्छा लग गया, करते वक्त मज़ा आया, तो छोटी छोटी चीज़ों को जोड़ के, जैसे खुशियाँ भी जो बोलते हैं ना कि एक साथ नहीं आती, छोटी छोटी फ्रैगमेंट्स आते हैं और आपको पहचानना है और उसको जब वो आए तो उसको पकड़ लेना है. उसी तरह मैं कभी भी देखता हूँ किसी फिल्म में कोई सीन्स अच्छा हो या कोई कैरेक्टर अच्छा हो या कोई गाना अच्छा हो, तो इन छोटे छोटे सीन्स को करते हुए थोड़ा सा सेटिस्फैक्शन मिल जाता है और उसके ऊपर फिर
ऑडियंस जैसे ऑडियंस को पसंद आ जाती है और पिक्चर चल जाती है तो उसमें सेटिस्फैक्शन होता है, या कभी क्रिटिक्स जैसे हैं वो अवार्ड्स दे देते हैं या नॉमिनेट हो जाता है तो यू फील नाइस. बट इट्स नॉट ऑलवेज लाइक दैट. कभी कभी बकवास फिल्मों में नॉमिनेशन मिल जाता है तो मुझे लगता है कि ये क्या हो रहा है. कौन से रोल्स आप ट्रेजर करते हैं? आई एम नॉट रियली दैट काइंड ऑफ, आई डोंट हैव दैट काइंड ऑफ अटैचमेंट कि बस किसी चीज़ के साथ एकदम दिल दे बैठा, ऐसा नहीं है. मैं इसको बिल्कुल एक काम की तरह लेता हूँ. मगर एक जैसे कोई क्लर्क अपने ऑफिस में जाता है टाइप करता है, जैसे आप हैं अपना कैमरे का काम कर रहे हैं, तो मैं इसको इसी तरह लेता हूँ. मगर एक बात है उसमें कि सिंसियरिटी, चाहे कुछ भी करूँ मैं इस बात पे विश्वास करता हूँ कि अगर आप जैसे स्वीपर भी हों तो स्वीपिंग का काम इतना अच्छा होना चाहिए कि मैं दुनिया का सबसे अच्छा स्वीपर हूँ. उसी तरह मैं सोचता हूँ कि जो भी काम मैं करूँ, और सबकी लिमिटेशंस होती हैं, अपने लिमिटेशंस के दायरे में आई ट्राई टू डू द बेस्ट. और मेरे ख्याल से जब आदमी इस तरह काम करे तो उसका असर डेफिनेटली पड़ता है, और लोग जो देखने वाले हैं उनको लगता है कि हाँ कहीं ना कहीं सिंसियरिटी वो पर्दे पर दिखती है, जिसकी वजह है कि इतने सालों से मैं काम कर रहा हूँ, लोगों ने सराहा है मुझे, पसंद किया मेरे काम को. और सिर्फ बॉक्स ऑफिस पे ही नहीं बल्कि क्रिटिक्स ने भी पसंद किया है मुझे. कई बार मैं नॉमिनेटेड हुआ हूँ, कई अवार्ड्स मिले हैं मुझे. सो आई एम क्वाइट हैप्पी अबाउट दैट. फिल्म इंडियन आपकी रिलीज होने जा रही है, कैसा था माहौल सनी देओल एज अ प्रोड्यूसर, सनी देओल एज अ एक्टर एंड दिस एक्शन हीरो हु यू जनरली हैव टू फाइट विद? ये विजेता फिल्म्स धर्म जी का प्रोडक्शन हाउस है ये, और धर्म जी के साथ मैंने इतनी पिक्चरें की है 70s में और 80s में, तो उनके साथ एक रिश्ता, एक भाइयों का रिश्ता है, बड़े भाई हैं, उनको मैं बड़े भाई ही बुलाता हूँ. उसके बाद फिर सनी के साथ काम करने का मौका मिला. ये सनी जब नया नया आया था, पाप की दुनिया और भी कई, योद्धा, कई पिक्चरों में, फिर बाद में बॉबी आया, बॉबी के साथ भी काम किया मैंने. सो इट्स लाइक अपना ही प्रोडक्शन है, ये घर का ही प्रोडक्शन है, और इसमें कोई टेंशन नहीं है. जैसे बस यही था कि जब इनिशियली जब ये प्रोजेक्ट मेरे पास आया तो मैं ये जानना चाहता था कि मैं क्या कर रहा हूँ इस पिक्चर में. तो दे हैव बीन वेरी स्वीट एंड वेरी काइंड टू सेंड मी द कैसेट. ये रीमेक है, ये साउथ में बहुत बड़ी हिट हुई ये पिक्चर, इसका कैसेट मुझे भेजा गया, मैंने देखी वो पिक्चर और मुझे पसंद आई. उसके बाद एक रिक्वेस्ट मैंने उनसे की कि मैं इस पिक्चर में दाढ़ी लगाना चाहता हूँ और डिफरेंट गेटअप करना चाहता हूँ, तो मगर उसमें एक शर्त है कि गर्मी से बड़ा डर लगता है मुझे. तो उनसे कहा कि अगर विंटर के अंदर ही अगर ख़त्म कर दें, तो ये अक्टूबर में मेरे ख्याल से साइन की थी मैंने पिक्चर, तो नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, 4 महीने के अंदर अगर आप ख़त्म करते हैं तो मैं दाढ़ी लगा लेता हूँ और थोड़ा सा डिफरेंट लुक देने की कोशिश करता हूँ. एंड दे एग्रीड एंड सनी वॉज वेरी स्वीट एंड ही टोल द डायरेक्टर कि ये 4 महीने में काम ख़त्म करना है. एंड दे डिड इट एंड यू विल सी इट ऑन द स्क्रीन, यू विल सी मी इन अ वेरी डिफरेंट गेटअप. पहली बार मेरे ख्याल से दाढ़ी वाड़ी के साथ आऊँगा, पेश आऊँगा पर्दे. सनी देओल और उनके जो एक्शन सीक्वेंसेस होते हैं, एक एंग्री मैन का पोर्ट्रेल होता है, कितना आपको कन्विंसिंग लगता है? और सनी मेरे ख्याल से बहुत कम एक्टरों में से ऐसा एक्टर है जो कि लार्जर देन लाइफ कैरेक्टर्स कर सकते हैं. और जब ये एक तो उनके पिताजी जैसे धर्म जी, उनका इमेज ही ही मैन का था. सेकेंडली सनी हिमसेल्फ इज़ अ वेरी गुड लुकिंग बॉय एंड फिजिकली बहुत स्ट्रांग है. वो पर्दे पे एंट्री होती ही लगता है कि हाँ ये मार सकता है 15-20 आदमियों को, एक ही अकेला मार सकता है, यू नो. Which is a very difficult thing to do because there's a kind of an image which has been created by physical appearance and also by acting. Acting mein convincing hona chahiye usko. Parde pe jab kaam karte hain to wo jo image aap dikhana chahte hain wo audience tak uska connection hona chahiye. Audience ko convince hona chahiye ki haan ye aadmi aisa kar sakta hai. That is why you see in Gadar, for example,
वो जो प्री क्लाइमैक्स के सीन में जब ये पाकिस्तानी फौजियों के साथ लड़ रहे हैं, थाउजेंड्स ऑफ पीपल, विच इज़ एब्सोल्युटली इलॉजिकल अकॉर्डिंग टू इफ यू सी इन रियल लाइफ, एक अकेला आदमी फाइट कर रहा है, बट देन व्हेन ही डज इट पीपल आर क्लैपिंग देयर, इट मींस पीपल आर कन्विंस दिस मैन कैन डू इट, ही हैज़ गॉट दैट फिजिक, ही हैज़ गॉट दैट इंटेंसिटी टू डू इट. तो डूइंग अ फाइट सीक्वेंस विद सनी, आई डोंट इवन आस्क अ क्वेश्चन, आई सेड किस तरह के फाइट सीक्वेंसेस हैं, एंड आई फील हैप्पी दैट आई हैव माई ओन इमेज ऑफ अ ही मैन. जितने सारे विलन्स हैं उनमें से मेरे ख्याल से मैं एक्शन रोल्स मैंने बहुत किए हैं, बहुत बड़े बड़े एक्टरों के साथ मैंने एक्शन रोल्स किए, जैसे धर्म जी के साथ, अमित जी के साथ, अपना अपने ज़माने में शत्रुघ्न सिन्हा साहब उनके साथ, और मिथुन चक्रवर्ती हु वॉज अ एक्शन हीरो ऑल्सो, उन सब के साथ मैंने काम किया है. और एक इमेज बन गया कि हाँ, तो ये टफ विलन है जो एक्शन रोल्स में अच्छे दिखते हैं और उनके साथ सामने खड़ा हो सकता है और फाइट कर सकता है. तो सनी के साथ एक्शन सीक्वेंस करते हुए मुझे कभी ये शक भी नहीं होता है कि क्वेश्चन मैं कभी पूछता भी नहीं हूँ कि मेरा एक्शन क्या है, बिकॉज आई नो अगर सनी के साथ फाइट होती है, अगर वो मार रहा है वो उस कैरेक्टर को, तो मुझे पता है कि वो इतना कन्विंसिंगली करेगा और पब्लिक जो है इसको पसंद करेगी. आई डू दैट. पहाड़ों की याद तो डेफिनेटली आती है, हालांकि हमें बहुत मौका मिल जाता है पहाड़ों में जाने के लिए, कहीं ना कहीं फॉरेन में शूटिंग होती रहती है, जैसे स्विट्ज़रलैंड में शूटिंग होती है, या कहीं यहीं पे हिंदुस्तान में भी, जैसे कुल्लू मनाली, कश्मीर अब तो नहीं, खैर पहले बहुत जाया करते थे हम लोग, वो मौका मिलता है. फिर भी पहाड़ों का एक अलग ही रंग है, एक सुकून है, जैसे एक तो वातावरण ऐसा है कि ठंड से मुझे ज़्यादा लगाव है ये गर्मियों से ज़्यादा. बॉम्बे में इनफैक्ट आई फील वेरी अनकम्फर्टेबल अभी भी, जैसे मैंने आपको बोला वो दाढ़ी के बारे में, उसमें अगर समर में दाढ़ी लगाना पड़े या शूटिंग करना पड़े तो मुझे बहुत तकलीफ़ होती है, उससे इरिटेशन होती है, फिर तो मैं समर में 2 महीने शूटिंग नहीं करता हूँ, और अक्टूबर में भी बॉम्बे में शूटिंग नहीं करता हूँ. आप लोगों ने करवा लिया, दैट्स अ डिफरेंट थिंग, अदरवाइज आई डोंट शूट हियर, सो आई एम गोइंग टू ऋषिकेश टू शूट फॉर सम अदर फिल्म नाउ. तो ये गर्मी बर्दाश्त नहीं होती मुझसे, मेरे ख्याल से बचपन से जो पैदाइश ही वहाँ पहाड़ों की है. और दूसरी बात, एक पहाड़ों में जो सन्नाटा जो होता है ना, साइलेंस, उससे बहुत लगाव है मुझे. मुंबई का जो साउंड पोल्यूशन है, जब भी अब मैं देखता हूँ जैसे आसपास में कोई घर बन रहा है या बिल्डिंग बन रहा है, जैसे अभी मेरे घर के आसपास एक बिल्डिंग बन रही है और लोग ऐसे चिल्लाते हैं, मशीन चल रहा है वहाँ उसके ऊपर, लोग ऐसे चिल्ला चिल्ला के आवाज़ करते हैं, फिर वो गाड़ियों का आना जाना, यू नो, और ऊपर से ये दिवाली आने वाली है, अभी तो पटाखे चलने शुरू हो जाएंगे, तो ऐसे वक्त पे मैं हमेशा भाग के सुकून ढूंढते हुए पहाड़ों में चला जाता हूँ. हाँ जी, फिल्म इंडस्ट्री एक बहुत ही इंटरेस्टिंग जगह है. मुझे लगता है ये बॉम्बे का जो फिल्म इंडस्ट्री है वो सबसे कॉस्मोपॉलिटन जगह है. यहाँ जात पात नहीं है, यहाँ धर्म भी नहीं है. अगर धर्म है हम लोगों का तो सिर्फ सक्सेस और फेलियर पे. जैसे मेरा ही एग्जांपल लीजिए, कोई भी, मैं एक सिक्किम से आया हुआ आदमी हूँ, मेरी शक्ल किसी से नहीं मिलती है, मैं ना हिंदुस्तानी लगता हूँ जैसे, मगर फिर भी अगर आपके पास टैलेंट है तो ये इंडस्ट्री ऐसी जगह है जहाँ किसी को भी मौका देता है. और मैं पिछले 20-25 सालों से काम कर रहा हूँ, कभी किसी ने ये नहीं पूछा कि यार इसकी आँखें छोटी है, ये पहाड़ी लगता है, या इसका रंग जो है ना वो अलग लगता है, या इसकी ज़ुबान जो है कुछ अलग लगती है, ऐसा कभी किसी ने पूछा नहीं. काम देखते हैं, बस काम अच्छा है तो उनको मौका मिलता है. आई एम वेरी हैप्पी टू बी इन दिस फ्रेटर्निटी विच इज़ अ वंडरफुल प्लेस टू बी. और आज तक जितना भी नाम, शोहरत और जितने भी धन भी मैंने जो कमाए, नाम भी कमाए हैं, सब इसी इंडस्ट्री की वजह से हैं. आई एम ग्रेटफुल टू द फैंस, पीपल
जिन्होंने ये सेग्रीगेशन या कोई नहीं किया, बायस नहीं हुए मेरी शक्ल या मेरे धर्म या मेरे रंग की वजह से, उन्होंने मुझे अपनाया। अपने ही दूसरे जितने भी सुपरस्टार्स हैं उनकी तरह मुझे भी अपनाया, सराहा। आई एम वेरी थैंकफुल टू द ऑडियंस एंड ऑल्सो टू द फिल्म इंडस्ट्री, डायरेक्टर्स एंड प्रोड्यूसर्स एंड माई को आर्टिस्ट हु हैज़ बीन सो कोऑपरेटिव।